Hello everyone, I welcome you all to the next video of our series frequently asked topic that we have started from the perspective of a prelims examination. In this series, we will be discussing very important topics जो आपके prelims examination में उपयोगी होंगे और आपको revision में help करेंगे. आज हम discuss करने जा रहे हैं Wildlife Protection Act. Wildlife Protection Act ना केवल wildlife protection के लिए important है but also आपके exam के लिए it is very important. This particular act deals with how different wildlife flora and fauna have been protected by various schedules of the act. This particular act deals with various authority that this act establishes for the protection of wildlife. ये और क्या deal करता है? Various crimes that happens with respect to wildlife and how the penalty has to be imposed on the various crimes. और क्या deal करता है? The procedure of establishment of protected areas, national park हों, wildlife sanctuary हों, conservation reserves हों, community reserves हों, tiger reserves हों, जो भी different protected areas हैं, वो कैसे establish किए जाएंगे? This particular act deals with all those things. So, start करते हैं. Sixth schedule. Okay, this particular act provides six schedules. ये six schedule क्या है? ये six schedules different wildlife species को cover करते हैं to give them protections. However, एक चीज जो आपके लिए बहुत important है जाननी वो ये है कि ये जो protection है, ये vary करता है. ये schedule to schedule vary करेगा. In particular, schedule one and part two of schedule two. ये जो part है, ठीक है? Part two of schedule two and schedule one. This particular whole gives absolute protection. Absolute protection का मतलब है norgum circumstances, ठीक है? ये जो animals हैं, they cannot be hunted, ठीक है? It provides absolute level of protection and the highest degree of penalties. On the other hand, schedule 3 ले लीजिए, schedule 4 ले लीजिए, they also provide protection, but the penalties are much lower. Schedule 5 क्या कहता है? Schedule 5 क्या कहता है? Schedule 5 कहता है, it talks about the animals that are declared vermin. Vermin क्या है? Vermin वो elements होते हैं, they can be legally hunted. If a particular government, puts the animals in the vermin list, then these animals can be hunted legally. And जो penalties हैं, the penalty will not be attracted to those actions. ठीक है? ये बात समझ में आती है? Schedule 6 deals with the endemic plants. जो prohibited हैं from cultivation and being planted. कौन-कौन से plants हैं? ये plants हैं blue wanda, kutch, red wanda. These different plants have been protected under schedule 6. ठीक है? They have been prohibited from being cultivated and planted. अच्छा, एक चीज important जो ये है कि ये जो list है, ये change होती रहती है. Schedule 5 की list change होती रहती है and different animals from schedule 3, schedule 4 and part 1. Not part 2, part 1 of schedule 2 can be transferred from these schedules to schedule 5 for a temporary period. और जब schedule 5 में transfer हो जाएंगे तो क्या हो जाएंगे? वो vermin हो जाएंगे. Vermin का मतलब they can be legally hunted. अच्छा, एक important बात यह है कि एक authority किसके पास होती है ये species को यहां से यहां transfer करने की? ये authority central government, in particularly ministry of environment and forest के पास होती है. As you can see, nilgai, monkey, wild pig declared vermin on the request of states. Various states, ठीक है, based on certain evidences, request central government कि आप इन species को, इनको आप transfer कर दीजिए vermin में, schedule 5 में, so that the, ecological damage जो particular हो सकता है कि नीलगाय, monkey या जो भी particular animals हो, उनके से जो भी ecological damage हो रहा हो, जो भी man's humanity को जो damage हो रहा हो, so that can be corrected. ठीक है, और another important thing about the schedules is कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये varying level of protection है. ठीक है, protection level change होता जा रहा है. अच्छा, this particular act also deal with various protected areas, various types of protected areas. यहाँ ये तो जानना important है ही कि protected area declare कैसे होते हैं, ये भी जानना important है कि इनके बीच में differences क्या हैं. ठीक है, so wildlife sanctuary and national park के बीच में क्या difference है? Difference है degree of protection का. ठीक है, national park में activities, human activities like grazing, ठीक है, like collection of material are generally not permitted. On the other hand, various activities are permitted when it comes to wildlife sanctuaries. और क्या है? Wildlife sanctuary can be declared for a particular species. जैसे आपने सुना होगा bird sanctuary. तो bird sanctuary has been declared for a particular species. But that is not the case with national park. ठीक है? So these are the मोटा-मोटा difference between wildlife sanctuary and national park. Then community reserve and conservation reserve उसमें क्या अंतर है? अच्छा, conservation reserves are declared in the areas
कौन से एरियाज हैं जो प्रोटेक्शन तो डिजायर करते हैं बट उतना प्रोहिबिशन शायद उनके लिए एप्लीकेबल ना हो जितना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क के हों। ये एरियाज कौन कौन से हो सकते हैं, ये एरिया नेशनल पार्क के आसपास के एरिया हो सकते हैं या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास के एरिया होते हैं या दो नेशनल पार्क को ज्वाइन करने के बीच वाला जो एरिया होता है, सपोज एक नेशनल पार्क यहाँ है एक नेशनल पार्क यहाँ है, तो इस एरिया को शायद गवर्नमेंट डिक्लेयर कर सकती है कंजर्वेशन रिजर्व। क्यों? क्योंकि there might be movement of animals from this to this and government want to regulate those different human activities जो इस एरियाज में हो रही होंगी, बट वो एक्टिविटीज उतना स्ट्रिक्टली रेगुलेट नहीं कर सकते जितना perhaps नेशनल पार्क में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में करना चाहेंगे। सो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट उस एरियाज को कंजर्वेशन रिजर्व डिनोट कर देती है या पर्टिकुलर नेशनल पार्क के आसपास के एरिया को कंजर्वेशन रिजर्व डिक्लेयर किया जा सकता है सो एज टू रेगुलेट दोज एक्टिविटीज। ठीक है, देन कम्युनिटी रिजर्व क्या होते हैं, कम्युनिटी रिजर्व डिक्लेयर होते हैं on the lands that have been owned by individuals or community. ठीक है, that land must not be part of wildlife sanctuary, must not be part of national park and must not be part of conservation reserve. Basically private land and community land जो community voluntary offer करते हैं, private land owners voluntary offer करते हैं from the perspective of protected areas, then these particular areas can be declared as community reserves. ठीक है, तो ये बात समझ में आती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि कैसे डिक्लेयर होते हैं, इंपॉर्टेंट पार्ट, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क दे कैन बी डिक्लेयर्ड बोथ बाय सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट, ये आपको पता होना चाहिए, दोनों गवर्नमेंट कैन डिक्लेयर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क। अनदर इंपॉर्टेंट फैक्ट इज दैट नो ऑल्टरेशन इन द बाउंड्री विद रेस्पेक्ट टू नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कैन बी डन विदाउट द अप्रूवल ऑफ नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ विच इज ए स्टेचुटरी बॉडी, जिसको हम थोड़ा अगली स्लाइड में देखने वाले हैं। Another important thing is that these particular protected areas can not only be declared from the perspective of conservation of flora and fauna but also natural scenic beauty or geological formation. अब ये जो important keywords हैं, geological formation, natural scenic beauty, ये important हैं। क्यों? क्योंकि generally हम इसको regard करते हैं कि ये protected area है केवल flora and fauna की conservation के लिए है, ये geological formation जैसा keyword आएगा तो हम relate नहीं कर पाएंगे, but my dear friends please pay attention to these keywords, natural beauty and geological formation, उन अगर वो इंपॉर्टेंट है, दे नीड्स टू बी कंजर्व, देन फॉर देम आल्सो प्रोटेक्टेड एरियाज कैन बी डिक्लेयर्ड। टाइगर रिजर्व्स, टाइगर रिजर्व्स आर आल्सो यू नो नोटिफाइड बाय स्टेट गवर्नमेंट ओनली बट ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ अनदर स्टेचुटरी बॉडी दैट इज कॉल्ड नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, जिसके बारे में हम अगली स्लाइड में पढ़ेंगे। ठीक है, सो ऑल दीज एरियाज हैव बीन डिक्लेयर्ड बाय स्टेट गवर्नमेंट, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एंड कंजर्वेशन पार्क दे हैव बीन डिक्लेयर्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट ऑल्सो। Then there are various statutory bodies that have been that were established under this particular act. ये UPSC के हिसाब से बहुत important है, क्योंकि generally UPSC में एक एक statement तो ऐसा ही होता है कि ये body statutory body है क्या नहीं, और दूसरा अगर import और UPSC detail में जाती है तो आती है कि under which act this particular body is established. From both the perspective आपको ये पता होना चाहिए कि कौन कौन सी body Wildlife Protection Act establish करता है। एक एक करके देख लेते हैं। सबसे important है national and state level पे बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ। ठीक है, द एक्ट एस्टेब्लिश है नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ एंड स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ, दिस पर्टिकुलर बॉडीज प्रोवाइड फॉर ओवरऑल मैनेजमेंट एंड कोऑर्डिनेशन ऑफ कंजर्वेशन एफर्ट एंड दे हैव बीन चेयर्ड बाय नेशनल लेवल बाय प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एंड एट स्टेट लेवल बाय चीफ मिनिस्टर ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट। देन एट स्टेट लेवल एज द नेम इज क्लियर देर आर डिफरेंट एडवाइजरी बोर्ड्स दैट एडवाइज स्टेट गवर्नमेंट विद रिस्पेक्ट टू द कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ, प्रिजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ। देन देर इज सेंट्रल जू अथॉरिटी, सेंट्रल जू अथॉरिटी इज एन स्टेचुटरी बॉडी दैट हैज बीन एस्टेब्लिश्ड बाय वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। ठीक है, क्या करती है ये बॉडी, इट प्रोवाइड रिकॉग्निशन टू ऑल द जूज दैट हैव बीन ऑपरेटिंग इन द कंट्री, हर जू जो ऑपरेट कर रहा है उसको रिकॉग्निशन जरूरी है इस पर्टिकुलर अथॉरिटी से। दूसरा, इट आइडेंटिफाइज द वेरियस एंडेंजर्ड एनिमल्स जिनको कैप्टिव ब्रीडिंग के तहत प्रोपगेट कराना है। ठीक है, तो सेंट्रल जू अथॉरिटी ये काम भी करती है। देन जैसा मैंने बताया कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑल्सो डील्स विद द वेरियस क्राइम्स, जो भी वाइल्ड लाइफ के रिलेटेड क्राइम्स होते हैं उनकी ट्रेड के रिस्पेक्ट, इलीगल ट्रेड जो होती है उसके रिस्पेक्ट में, तो दिस पर्टिकुलर एक्ट डील्स विद दोज क्राइम्स। तो इन दैट रिस्पेक्ट वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो हेल्प्स इन स्टेट पुलिस एंड अदर एजेंसीज इन कंट्रोलिंग द क्राइम दैट आर रिलेटेड टू वाइल्ड लाइफ। और कौन सी बॉडी है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, दिस इज ऑल्सो स्टेचुटरी बॉडी दैट हैव बीन डिक्लेयर्ड बाय वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। वन इंपॉर्टेंट थिंग इज दिस चेयरमैन ऑफ दिस पर्टिकुलर बॉडी इज मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट, ये आपको पता होना चाहिए, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन इज मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट। दिस पर्टिकुलर बॉडी कंडक्ट टाइगर सेंसस, ठीक है, NTCA, एंड दिस पर्टिकुलर बॉडी
एडवाइजेज द स्टेट गवर्नमेंट, इनका परमिशन जरूरी होता है व्हेनेवर ए पर्टिकुलर एरिया हैज टू बी डिक्लेयर्ड एज टाइगर रिजर्व. नोटिफाई कौन करेगा? स्टेट गवर्नमेंट करेगा, बट ऑन द एडवाइस ऑफ नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी. याद रखिए. दूसरी बात, कोई भी टाइगर रिजर्व का एरिया को डिनोटिफाई करने के लिए, बाउंड्री चेंज करने के लिए, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी एंड नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ, इन दोनों का रिकमेंडेशन जरूरी है. ठीक है, तो ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होना चाहिए, यूपीएससी 1 or 2 स्टेटमेंट में आपसे पूछ सकता है. मूविंग ऑन, आई थिंक अब आई शुड लीव यू विद द प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दैट यू मस्ट टेक ए पॉज एंड सॉल्व फॉर योरसेल्फ एंड सी वेदर और नॉट यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चंस. सो मिलते हैं अगले पार्ट ऑफ वीडियो सीरीज में, जहां हम कुछ और एक्ट्स फ्रॉम द पर्सपेक्टिव एनवायरनमेंट डिस्कस करेंगे, एंड वी होप इससे आपका रिवीजन थोड़ा इफेक्टिव बने एंड यू गेट टू फेच मोर मार्क्स इन योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन. तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए. थैंक यू सो मच.